राधे राधे दोस्तों, 2026 की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए फ्रेंड, आज मैं बनाऊंगी कच्चे हल्दी का हलवा। तो फ्रेंड, ठंड के मौसम में शरीर के लिए बहुत अच्छी होती है। सर्दी जुकाम बदन में दर्द दूर हो जाती है। कच्चे हल्दी का हलवा बहुत अच्छी होती है। तो देखिए फ्रेंड, ये हल्दी, कच्चा हल्दी हमने धो के छील लिए, काट लिए। और ये अदरक है, अदरक को भी छील लिए, धो के और काट लिए। और ये सुहारा है, ये भी काट के छील के रख दिए हैं। और ये मखाना है, काजू है, खाट बादाम और किशमिश है। और मैं गुड़ को ना काट के रख ली, और नारियल भी काट के रख लिए। गुड़ है, देखिए, तो आधा किलो गुड़ है। और तो देखिए हमने सब रेडी करके रख लिए हैं। और नारियल के भी काट के रख लिए। तो मेरी ये कच्ची हल्दी ना आधा किलो थी, तो आधा किलो काट लिए। और ये गाय का घी है। अदरक को देखिए फ्रेंड, मैं छील ली, मतलब पीस ली, मिक्सर में पीस ली। और हल्दी की भी पीसूंगी अभी। तो देखिए हल्दी भी पीस के रेडी हो गई। और उसके बाद मैं बनाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड, बने रहिए मेरे वीडियो में। तो सबसे पहले मैं घी डाल लेती हूँ, और उसके बाद काजू को फ्राई कर देती हूँ। इसमें हल्का हल्का फ्राई करूँगी। तो फ्राई होने के बाद उसके बाद फिर मैं खाट बादाम एक साथ ही कर देती हूँ फ्राई। तो थोड़ा हल्का फ्राई कर रही हूँ, मारून कलर, और ज़्यादा नहीं करनी है। उसके बाद मैं निकालूंगी। और देखिए निकाल ली। तो सहारे के थोड़ा फ्राई कर लेती हूँ। आप चाहे तो सहारे के रात भर पानी में भीजने के लिए डाल दीजिएगा। भीज के भी पीस सकते। हमने नहीं भिजाए थे, ऐसे भी छील के और फ्राई कर रही हूँ घी में। तो देखिए फ्रेंड, मैं सहारे के फ्राई करके निकाल ली। इसके बाद नारियल के फ्राई कर रही हूँ। ये कच्चे नारियल, पानी की नारियल है, तो उसी में से काट के थोड़ा फ्राई कर देती हूँ घी में। तो बहुत अच्छी होती है। तो देखिए हमने हल्का फ्राई कर लिए भी, और इसके बाद हो गई। और मैं मखाना का भी फ्राई करूँगी अभी। तो मखाना ना बहुत हर चीज़ में काम आती है। खीर भी बनती है इसका, तो खीर बहुत अच्छी बनती है मखाना का। और देखिए उसके बाद मैं मखाना को अच्छे से फ्राई कर ली और निकाल ली। और मैं आधा पीस ली मखाना, काजू बादाम भी पीस लिए हैं। और मखाना कभी भी पीसूँगी। तो देखिए फ्रेंड, रेडी हो गई, सब रेडी करके रख दी। सब हमने ग्राउंड पीस लिए। और उसके बाद देखिए फ्रेंड, नारियल बच गई, नारियल पीसूँगी। तो पीस लिए। उसके बाद चलिए फ्रेंड, अब मैं हल्दी, अदरक को पीसा हुआ अदरक को मैं अभी फ्राई करूँगी घी में। हाँ, हल्दी भी पीसा हुआ फ्राई कर लेती हूँ, दोनों एक साथ मिक्स करके। देखिए फ्रेंड, अब घी जितना डालिएगा उतना अच्छा होती है। और मैं और थोड़ा घी डाल देती हूँ। और मैं ना एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ, एक हाथ से चला रही हूँ चम्मच छलनी से। तो इसलिए कढ़ाई इधर उधर हिल जा रही है। तो देखिए फ्रेंड, और मैं इसको फ्राई अच्छे से कर ली हूँ। जब तक ये हल्दी ना इसको हरियाणा जब तक ना मिटेगी तब तक फ्राई करते रहिएगा। खूब अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा, खाने के टाइम में पता ना लगे जो कच्चे हल्दी है ऐसे। तो फ्रेंड देखिए, हमने कच्चे हल्दी फ्राई कर दी।
अदरक, तो अदरक ना शरीर का दर्द बहुत दूर कर देती है। सर्दी जुकाम बहुत अच्छी होती है सेहत के लिए। घुटनों में दर्द दूर भी कर देती है। तो सर्दी खांसी के लिए बहुत आराम होते हैं फ्रेंड। तो देखिए उसके बाद मैं इसमें गुड़ डालूंगी। और मैं ये पहली बार बना रही हूँ, मैं कभी नहीं बनाई हलवा, तो आज मैं जो मन थी बनाने के लिए तो बना लेती हूँ। तो देखिए फिर इसके बाद मैं गुड़ डाल देती हूँ। तो गुड़ ना इसको अच्छे से पिघलने देंगे, उसके बाद मैं सब कुछ डालूंगी। तो देखिए सहारा डाल दिए, बादाम पिसा हुआ डाल दिए हम। इसके बाद मखाना पिसा हुआ ऐड कर दिए। इसके बाद पूरा मिलाऊंगी, चलाऊंगी अच्छे से। आप चाहे तो इलायची पाउडर भी डाल सकते, तो मैं भूल गई नहीं डाली इलायची पाउडर फ्रेंड। खुशबू के लिए बहुत अच्छे होते। और देखिए इसके बाद मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। इसके बाद मैं डालूँगी नारियल और किशमिश, पिसा हुआ नारियल किशमिश डालूँगी इसमें। तो देखिए फ्रेंड कितनी अच्छी कलर आ चुकी है और कितना अच्छा बन गई है। आप चाहे तो चीनी भी डाल सकते, तो हम गुड़ वाले बना रही हूँ। और देखिए हम किशमिश और नारियल पिसा हुआ था वो डाल दिए। तो कितना अच्छा बन गई फ्रेंड। देखिए च्यवनप्राश भी फेल है, च्यवनप्राश से भी अच्छा ये है, बहुत बहुत अच्छी बनी है। तो देखिए फ्रेंड बन के रेडी हो गई। हाँ, जिसको बच्चे डिलीवरी होते ना वो भी खा सकते वाली, बहुत अच्छे होती है शरीर के लिए। और पुराने ज़माने के आदमी लोग ना यही खाया करती थी और अभी भी खाते हम लोग के गांव में। तो फ्रेंड हम लोग के गांव में बड़े मसाला बनती है और ये भी बनते हल्दी वाला, अदरक वाला, बच्चे को माँ के लिए दिया जाती है खाने के लिए। और ऐसे भी खा सकते हैं आप सभी। और देखिए रेडी हो गई हमारी बनकी। तो कैसी लगी फ्रेंड मेरी कच्चे हल्दी का हलवा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और लाइक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मेरे वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो ठंडी हो गई अच्छी तरह, मैं डिब्बे में भर दिए च्यवनप्राश वाले डब्बे में। बाय बाय।